हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइस, आज हम 15K में एक पीसी बिल्ड करेंगे, ठीक है ना गाइस। तो ये बजट मेरे ख्याल से सेकंड हार्ड डिस्क बजट था मेरे लिए, क्योंकि 10K वाली वीडियो से मुझे एक अच्छा पीसी बिल्ड करना था। उसी के साथ मेरे पास 5K का बजट हो रहा था, तो मैंने कोशिश करके प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड का जो बजट था उसे मैंने हाफ डिवाइड करने की कोशिश की है। तो ठीक है ना गाइस, तो चलो हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो जैसा कि मैंने कहा कि मैंने बहुत कोशिश की है कि बजट को हाफ डिवाइड करूं, जो कि मेरी 10K वाली वीडियो है उससे मैं एक अच्छा पीसी बिल्ड करूं। तो सबसे पहले हम अपने पीसी की तरफ बढ़ते हैं कि हमने कौन सा पीसी और प्रोसेसर यूज़ किया है। तो मेरे ख्याल से इस बजट के लिए i5 सेकेंड जनरेशन, जो कि 2400 है। अगर आपके पास बजट थोड़ा सा ऊपर हो जाए, तो आपके पास 1000 रुपीज़ ऊपर हो जाए, तो आप i5 2500 भी परचेज कर सकते हैं। इसके साथ बहुत ज़्यादा प्री बिल्ड मशीन आते हैं। इसके साथ आपको मिल जाएगा 2400 और 4GB रैम और हार्ड डिस्क 250GB और पावर सप्लाई के साथ मिल जाएगा आपको 8000 में। ये पीसी मैंने इसलिए चूज़ किया है कि है तो इसके 4 कोर 4 थ्रेड, बट जो मेरी पिछली वीडियो है 10K वाली, उससे ये बिल्ड काफ़ी बेटर है। ये आपका प्रोसेसर 2400 4GB रैम विद 250GB हार्ड डिस्क के साथ आपको अराउंड 8K का मिल जाएगा। अब हम चलते हैं अपने GPU की तरफ। GPU के लिए हमारा बजट थोड़ा सा कम पड़ा है, क्योंकि हमारे पास 7000 तक बचे हैं, इसलिए मैंने GPU थोड़ा सस्ता लेना पड़ा, वरना मैं आपको RX 470 लेने का रिकमेंड करता, लेकिन हम ले रहे हैं RX 460 इस बिल्ड के लिए। RX 460 2GB गीगाबाइट, आई थिंक इसमें 4GB भी मॉडल आता है, मुझे कंफर्म याद नहीं है, लेकिन हम ले रहे हैं 2GB का मॉडल। जो OEM होते हैं, जो कि सिंगल फैन में होते हैं, इंजीनियरिंग सैंपल, जिनके बहुत सारे नाम हैं, वो अराउंड आपको 8K में भी मिल जाएगा, और दूसरे MSI ASUS वाले भी तकरीबन आपको 8K तक मिल जाएंगे। तो ये बजट हमारा कहीं ना कहीं होकर 16000 तक आ जाएगा। इसमें मैंने बार्गेनिंग काउंट नहीं की है, और मैं समझता हूँ कि आप OLX से परचेज करेंगे तो 1212 का बार्गेनिंग डिफरेंट आपको मिलेगा। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि जितनी भी चीज़ें लेते हैं आप वो OLX से बाय करें, क्योंकि जाहिर सी बात है मार्केट वाले अपना कमीशन लेकर ये चीज़ को सेल करते हैं, और OLX से बाय करने के लिए आपके पास थोड़ा सा टैलेंट होना चाहिए। चीज़ों के बेंचमार्क देखकर और चीज़ों को देखकर आप OLX से बाय कर सकते हैं, और आप सुकून से ग्राफिक कार्ड चीज़ें ले सकते हैं। और एक और बात, ये इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है जिसमें वो एक दिन में भी ख़राब हो सकती है, जिसमें बेचने वाले का भी कोई फॉल्ट नहीं होगा, जो कि आपको मार्केट वाले भी वारंटी देते हैं, वो भी आपको डेड वारंटी नहीं देते कि आप पूरा ग्राफिक कार्ड डेड कर ले आए, क्योंकि वो भी ऐसे वारंटी नहीं देते हैं। कि मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सब चीज़ें OLX से बाय करें जो OLX पे अवेलेबल है। मैं आपको बिल टाइप कर बताता हूँ कि हमारा इतना बजट हो रहा है। तो ये देख सकते हैं हमारा टोटल बजट 16K तक होगा। आप बार्गेनिंग करके इस 16K को 15K तक भी कर सकते हैं। 16K एक बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बजट है मेरे हिसाब से। आप इस बजट में गेम्स अल्ट्रा पे नहीं खेल सकते। कुछ गेम में आप 1080p 60 FPS अचीव कर लें। 720p और 60 FPS आपके लिए तो इजीली होगा, और 1080p भी आप 40
اور 45 FPS اچیو کر سکیں گے۔ اگر کسی کو RX 560 گرافک کارڈ کا نہیں پتا تو 750 Ti گرافک کارڈ کو یہ RX 460 8 پرفارم کر لیتا ہے، جو کہ آج کل 750 Ti پاکستان میں ایک نیشنل گرافک کارڈ چل رہا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ میرا بلڈ اچھا لگا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اسی طرح PC سے ریلیٹڈ یا گیم سے ریلیٹڈ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ تو میں آپ کو ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے۔